हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू। और गुड मॉर्निंग। पहले तो मैं इस वक्त हूँ नाको की चढ़ाई में, और लास्ट नाइट यहाँ पे एक स्नो स्टॉर्म आया हुआ है, तो जिसकी वजह से अजीब सी बर्फ़ है, बीच में है बीच में नहीं है। अब तो काफ़ी कुछ साफ़ कर दिया, BRO वाले साफ़ कर रहे हैं। ये देखिए, इस तरफ BRO वालों ने साफ़ किया हुआ है। ये बर्फ़ नहीं है, ये इट्स अ स्नो स्टॉर्म, क्योंकि पूरे में नहीं फैली है। तो जो मैं अकेले ही चला हुआ हूँ यहाँ पे इस रास्ते पे, देखो कैसा होता है। लेट्स सी, BRO वाले लग तो गए हैं साफ़ करने के लिए। हट जाओ आंटी।
से भी गाड़ी ठुक गई है। हेलो गाइस, फिर आज की हमारी जो जर्नी है वो एंड हो रही है। और इसमें आज जो मैं बोलता हूँ कि बस में पैनिक ब्रेकिंग नहीं करनी हो, वो इंसिडेंटली गलती से मेरे से ही होगी पैनिक ब्रेकिंग। और एक अंकल जी की गाड़ी में मैंने बजा दिया, गाड़ी बजा दी मैंने। ज़्यादा अंकल कोई जो बैठे थे अंदर कोई चोट तो नहीं लगी, बट गाड़ी को भी ज़्यादा नहीं लगा उनका, लेकिन बोनट बेंड हो गया हल्का सा। स्वीति गई हैं, उनको बोला है कि दैट गलती मेरी है, तो ठीक भी मैं करके दूँगा। बस आज का हम व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं इस गुफक के साथ। आशा करता हूँ आप लोग जब बर्फ़ में आएंगे ऐसा ड्राइव करेंगे तो मेरी तरह ऐसे गुफक नहीं करेंगे, पैनिक ब्रेकिंग नहीं करेंगे। दोबारा ही बोलूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।